और तो स्वामी जी एक स्टडी तो ये कहती है कि 20% पति पत्नी तो सिर्फ इसी वजह से साथ नहीं रह पाते या सो नहीं पाते हैं क्योंकि खर्राटे लेते हैं। अब अलग अलग सोना पड़ता है इस वजह से, और नींद पूरी नहीं होती है तो आप जानते हैं कि बीमारियां हो जाती है, चिड़चिड़ापन आ जाता है। तो खर्राटे दूर करने के लिए, क्योंकि आपने तो शुरुआत में काफी तेजी से बोलते हैं ना कि सुपर योग की शुरुआत कर दी है, लेकिन योगा का सेशन, हाँ पावर योगा का सेशन तो हो चुका है, लेकिन इसके अलावा स्वामी जी और क्या उपाय हो सकते हैं जिससे कि नींद अच्छी आए, खर्राटे बंद हो जाए? की तरह शीर्षासन करना, सर्वांगासन करना। चलो अब सब बेटियां तो सर्वांगासन करो। शीर्षासन सर्वांगासन करने वाले को कभी भी खर्राटे नहीं आएंगे, स्नोरिंग स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर ये सिंहासन, ये बड़ा जोरदार है। आप तो सर्वांगासन करो बेटियों। हाँ क्या बात है, सर्वांगासन, हलासन और ये सिंहासन। 5 बार ऐसे कर लेना चाहिए। और उज्जाई प्राणायाम 5 बार से लेके 5 मिनट तक हम करवा देते हैं। हमारी बेटियां अनुलोम विलोम भी कर रही हैं, उज्जाई भी कर रही हैं, और ये जरूरी है। जो ऐसे उज्जाई करेंगे, और उज्जाई करके होल्ड करके दाएं को बंद करके बाएं से छोड़ना, तो ये सर्वांगासन। और अब बेटियों हलासन कर दो, ये हलासन। क्या बात है, ये बेटियां परम विदुषी भी है। इन्होंने अपना शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, आध्यात्मिक सर्वांगीण विकास किया है। गुरुकुल के शिक्षा और संस्कारों में अपने आप को ढाला है। ये सर्वांगासन, हलासन। और फिर एक और जबरदस्त आसन है, पद्मासन में ऐसे लेट करके मत्स्यासन। ये बड़ा जबरदस्त है, ये ऐसे, ये बड़ा जबरदस्त है स्नोरिंग स्लीप एपनिया के लिए। स्नोरिंग स्लीप एपनिया के साथ साथ थायराइड के लिए, गले की खराबी के लिए, कंठ के स्वर की आईवी विकृतियों के लिए, ये स्वर दोष के लिए, ये मत्स्यासन। और फिर उल्टे लेट करके भुजंगासन करो बेटियों सब। भुजंगासन बड़ा जबरदस्त है, उससे जहाँ स्ट्रक्चरल बैलेंस होता है और मेरुदंड की समस्याएं दूर होती है, वहाँ स्नोरिंग स्लीप एपनिया भी दूर होता है। एक योग के मुख्य लाभ तो थोड़े से हम बताते हैं, उसके गौण लाभ सैकड़ों होते हैं। तो ये उष्ट्रासन, ये अर्ध उष्ट्रासन, ये बहुत ही जबरदस्त है। और जब इस यहाँ के दिव्य दृश्यों को ड्रोन कैमरा से देखते हैं ना, ओहो हो,